आपदाग्रस्त क्षेत्रों का निरीक्षण करने के बाद सीएम पुष्कर सिंह धामी पंतनगर एयरपोर्ट पहुंचे। इस दौरान सीएम ने बताया कि बारिश से प्रदेश के सभी जनपद प्रभावित हैं। सरकार के सभी मंत्री, संगठन के कार्यकर्ता राहत बचाव में जुटे हुए हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश के इस आपदा से भारी नुकसान हुआ है। प्रथम दृष्टि अब तक 7,000 करोड़ का नुकसान हुआ है। सीएम ने कहा है कि क्षेत्र में एनडीआरएफ जा रही है। उन्होंने आगे कहा कि बारिश के कारण किसानों को भी भारी नुकसान हुआ है। प्रदेश के सभी जिलाधिकारियों को नुकसान का आकलन करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने आगे बताया है कि प्रदेश में फंसे हुए पर्यटकों को निकालने के लिए 3 वायुसेना के हेलीकॉप्टरों को लगाया गया है। ले जाने से वहाँ पर लोगों को परेशानी होती है और हम पूरी तरह से जो हमारा काम है कि जो लोगों को खाद्यान्न ठीक प्रकार से पहुँचे, यहाँ पर आज हम लोगों ने SDRF के माध्यम से, अन्य माध्यमों से लोगों तक खाना पहुँचाने का काम किया है। सारे मार्ग खुल गए हैं, अभी 3 मार्ग बंद हैं। जो पर्यटक हमारे बाहर से आए हुए हैं उन पर्यटकों को भी हम जल्दी से जल्दी सभी जगह निकालने की व्यवस्था हो रही। सारे वैकल्पिक मार्ग हमने खोल रखे हैं और उधर 4 धाम यात्रा भी हमारी चालू हो गई है और 1-आध दिन में मौसम और अच्छा हो जाएगा। हालांकि नुकसान बहुत हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी इसको समय लगेगा। हम लोग जो है फिर से दोबारा से इसके पुनर्निर्माण के काम को तेज़ी से बढ़ाएंगे, उत्तराखंड के विकास को आगे बढ़ाएंगे सब लोगों के सहयोग से। इसमें कोई राजनीतिक पक्ष विपक्ष नहीं है। सभी लोगों का मैं आह्वान करता हूँ कि सभी लोग आएँ और इस आपदा से सबको उबारने में अपना सहयोग प्रदान करें।